जय हिंद दोस्तों। तो हाई कोर्ट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख की तरफ से नोटिफिकेशन है, ये है इंटरव्यू वाइवा वाइस एंड टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ ट्रांसलेटर। ट्रांसलेटर के लिए पोस्ट के लिए जो शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं इंटरव्यू वाइवा वाइस और टाइपिंग टेस्ट के लिए बच्चे, ये नोटिफिकेशन उसको लेके है। एडवर्टाइजमेंट की बात करूँ तो 1/2025 का ही नोटिफिकेशन था। एंड द टाइपिंग टेस्ट इन वाइवा वाइस शैल बी हेल्ड एज द फॉलोइंग शेड्यूल। अब टाइपिंग टेस्ट की बात करूँ तो वो होना है 8/8/2025 को JNK जुडिशियल एकेडमी जम्मू, 10:30 बजे ये स्टार्ट होगा। और इंटरव्यू वाइवा वाइस की बात करूँ तो 9/8/2025 को, मतलब पहले दिन टाइपिंग टेस्ट होगा, दूसरे दिन इंटरव्यू होगा हाई कोर्ट कम्प्लेक्स जानीपुर जम्मू में। इंटरव्यू जो होना है वो होना है हाई कोर्ट कम्प्लेक्स जानीपुर जम्मू में 10 बजे के बाद 10 बजे से। और जो टाइपिंग टेस्ट होना है वो होना है JNK जुडिशियल एकेडमी जम्मू में। उसके बाद किन किन बच्चों को शॉर्ट लिस्ट किया गया है, उन बच्चों की लिस्ट जो है वो देख लेते हैं। ये बच्चे जो है क्या क्या लेके बच्चों को जाना है साथ में, वो सब लिखा हुआ है। उसके बाद ये बच्चे हैं जिनको शॉर्ट लिस्ट किया गया है, ये आप देख सकते हैं। डेट ऑफ इंटरव्यू 9/8/2025 और डेट ऑफ टाइपिंग 8/8/2025। जुडिशियल एकेडमी में होना है, मैंने बता दिया आपको पहले ही, जुडिशियल एकेडमी में होना है टाइपिंग टेस्ट। और टाइपिंग टेस्ट जम्मू हाई कोर्ट कम्प्लेक्स में होना है इंटरव्यू वाइवा वाइस। ये बच्चों के नाम हैं, ये वो बच्चे हैं जिनको शॉर्ट लिस्ट किया गया है। ये आप देख सकते हैं पूरी लिस्ट, कितने बच्चे रहने वाले हैं, ये पूरी लिस्ट है, ये आ गया। तो बच्चों की मैं बात करूं तो टोटल ये बच्चे हैं 20 बच्चे। 20 बच्चों को शॉर्ट लिस्ट किया गया है ट्रांसलेटर की पोस्ट के लिए, टाइपिंग टेस्ट और इंटरव्यू के लिए। तो ये था पूरा नोटिफिकेशन। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।